के सब ठीक ठाक होंगे। तो आज मैं बना रही हूँ चिकन पास्ता। तो जिसके लिए मैंने कुछ चीज़ें ली हैं। सबसे पहले मैं पास्ता सॉस बनाऊँगी। तो मैंने एक प्याज ले लिया है, 2 टमाटर, 4-5 गार्लिक क्लॉव और ये मैंने बेल पेपर लिया है। वैसे तो मैं रेड ही यूज़ करती हूँ, लेकिन आज ग्रीन है तो मैं ग्रीन ही यूज़ कर रही हूँ। इसके इस्तेमाल से एक बहुत ही मज़े का टेस्ट आ जाता है। तो मैं अब इनको काट लूँगी और इसका बना लूँगी अच्छा सा पेस्ट। तो साथ ही मैंने पैन में थोड़ा सा ऑयल लिया है और उसको भी गर्म होने के लिए रख दिया है। तो ये देखिए ये रेडी है। तो इसे मैं अभी शामिल कर लूँगी पैन में। और इसे शामिल करने के बाद मैं इसको अच्छे से भूनूंगी ताकि इन सब चीज़ों का कच्चापन ख़त्म हो जाए। और साथ ही अभी मैं इसमें सॉल्ट ऐड कर रही हूँ और ऑरिगेनो थोड़ी सी, इससे भी बड़े मज़े का टेस्ट आता है। और साथ ही मैं थोड़े से ब्लैक पेपर भी यूज़ कर रही हूँ। और अभी मैं इसमें डाल रही हूँ क्रश चिलीज़। मुझे पास्ता थोड़ा स्पाइसी पसंद है, तो इसलिए अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप क्रश चिलीज़ को स्किप भी कर सकते हैं। और मैंने इसमें साथ ही रेड चिलीज़ भी डाल दी और इनको मैं कर लूँगी अच्छे से मिक्स। और सारी चीज़ें डालने के बाद या साथ ही मैंने ले लिया है बोनलेस चिकन। तो इसको मैंने छोटे छोटे पीसेस में काट लिया है और वो मैं इसमें ऐड कर दूँगी। और इसको मैं कर लूँगी अच्छे से मिक्स। और तकरीबन मैं इसको 15 मिनट तक 10 से 15 मिनट तक अच्छी तरह से भूनूँगी, यहाँ तक कि हमारा चिकन भी गल जाए और मसाला भी अच्छे से भुन जाए। तो ये देखिए मैंने इसको अच्छी तरह से भून लिया है और ये देखिए ऑयल अलग हो चुका है, मसाले का अच्छा सा कलर भी आ गया है। और अभी मैं इसमें कुछ वेजिस ऐड कर रही हूँ, स्वीट कॉर्न, पीस और मैंने येलो और ग्रीन बेल पेपर भी ले लिया है, वो भी मैंने इसमें डाल दी। और सारी चीज़ें डालने के बाद इनको मैं कर लूँगी अच्छे से मिक्स। और साथ ही मैंने पास्ता भी बॉईल होने के लिए रख दिया है और वो भी रेडी है, बॉईल हो चुका है। तो ये भी मैं इसमें ऐड कर दूँगी। और पास्ता ऐड करने के बाद मैं इसको कर लूँगी अच्छे से मिक्स और लो फ्लेम पे मैं इसको तकरीबन 5 मिनट के लिए रख दूँगी और ये अच्छे से रेडी हो जाएगा। तो ये देखें मज़ेदार सा चिकन पास्ता रेडी है। तो आप भी ऐसे ट्राई कीजिएगा। उम्मीद करूँगी आपको ये रेसिपी मेरी पसंद आई होगी। तो साथ ही अभी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी एक कहवा जो कि सर्दी के लिए बहुत ही अच्छा है, स्पेशली जब आपके गले में दर्द शुरू होने लगे, खांसी और ज़ुकाम के लिए ये बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है। और इसके लिए मैं ये जिंजर ले रही हूँ, थोड़ी सी लेमन और हनी ले रही हूँ। जिंजर को मैं पहले अच्छी तरह से कूट लूँगी। और ये जो कहवा है ये यकीन करें बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, स्पेशली उन लोगों को जो कि रात को जिनको खांसी शुरू हो जाती है बहुत ज़्यादा और वो अच्छे से सो नहीं पाते। तो आप ये कहवा पी के तो उसके ऊपर से और कुछ भी ना खाएं और ना पिएं, तो ऐसे ही आप सो जाएं तो यकीन करें आपकी जो रात है वो बहुत ही आराम से गुजरेगी। और ये देखें मैंने जिंजर को कूट लिया है। तो अभी मैं इसको कप में डाल दूंगी। और अभी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ बॉइलिंग वाटर। पहले फुल कप नहीं डालना पानी, पहले आधा डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। और इसको आप इस चाय को आपने छानना नहीं है,
ये जो आपको देखें छोटे छोटे पीसेस भी जिंजर के इसमें नज़र आ रहे होंगे, आपने इसको ऐसे ही पीना है। और ये देखें मिक्स करने के बाद मैं अब इसको इसमें और पानी शामिल कर रही हूँ। और अभी मैं इसमें लेमन जूस डाल दूँगी, फ्रेश लेमन जूस ही यूज़ करें। तकरीबन 1 टेबलस्पून मैंने डाला है। और साथ में मैं अभी शामिल करने लगी हूँ इसमें हनी भी 1 चम्मच ही लेना है। और इसको कर लें अच्छे से मिक्स। यकीन कीजिए ये कहवा बहुत ही अच्छा और बहुत ही मज़ेदार है और इससे आपको बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा। मेरा गला जब भी ख़राब होता है तो मैं यही कहवा पीती हूँ। और अगर आपका गला ख़राब नहीं है, सर्दी नहीं है, फिर भी सर्दियों में आप कोशिश करें कि ये कहवा आप रोज़ाना पिएं, तो आपको सर्दी में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, आपकी सर्दियाँ बहुत अच्छे से गुजर जाएंगी। तो उम्मीद करूँगी आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।